आज ही मेरी ओपीडी में 3 मंथ्स ओल्ड बेबी के पेरेंट्स आए और मुझसे पूछा, मैम मेरी बेबी बार बार हिकअप्स करती रहती है। रिलैक्स पेरेंट्स, रीजन बिहाइंड हिकअप इज बेबी ने बहुत जल्दी फीड कर दिया है या ओवर फीड कर दिया है या फिर फीडिंग के टाइम बहुत ज्यादा एयर स्वॉलो कर दी है, जिसकी वजह से बेबी का डायफ्राम मसल इरिटेट होता है और बेबी को हिकअप्स आते हैं। शुड बी वरीड अबाउट इट और नॉट? गुड न्यूज इज हिकअप्स मोस्टली हार्मलेस होती है और बेबी को ज़्यादा उससे कुछ डिस्कम्फर्ट नहीं होता है। फिर भी हिकअप ज़्यादा होता है तो बेबी को फीडिंग स्लोली करवाए, ओवर फीड ना करे और उसको प्रॉपर बर्पिंग करवाए। डायफ्राम मसल एक ब्रीदिंग मसल है जो बेबी में स्टिल डेवलपिंग होता है, और अगर हिकअप के साथ वॉमिटिंग, इरिटेबिलिटी, पुअर फीडिंग कुछ भी है तो प्लीज कंसल्ट योर पीडियाट्रिशियन।